अस्सलामुअलैकुम। आज हम आपको चिकन क्यूब कढ़ाई बनाना सिखाएंगे। तो सबसे पहले मैंने प्याज फ्राई करने रखे हैं। इसमें जरिए मैंने हरी मिर्चें और एक साबुत वो लाल मिर्च और ज़ीरा डाल दिया है। उसको हम हल्का सा गोल्डन ब्राउन करेंगे। उसमें थोड़ा सा पानी भी डालेंगे ताकि सॉफ्ट हो जाए। ये चिकन क्यूब्स हैं, ये मैंने वॉश कर लिए हैं। इसको अच्छा सा मैरिनेट करेंगे। इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि सॉफ्ट हो जाए प्याज। उसके बाद हमने इसको ग्राइंड करना है। प्याज़ों को ग्राइंड किया और इसमें मैंने लहसुन अदरक जो नहीं है वो भी डाल दिए हैं ताकि वो भी ग्राइंड हो जाए साथ ही। अभी ब्लेंड कर दिया मैंने सारी चीज़ें। फिर थोड़ा सा पानी डालना है। थोड़ा ज़्यादा ही जल गया, खैर गलती से हो गया। खैर ब्लेंड तो हो गया है। अब इसका हमने पूरा पेस्ट बना लिया है। ये इसमें डाल देंगे प्याज़ों का। इसको हल्का सा फ्राई करेंगे। इसमें तो ऑयल पहले से ही डला हुआ था, ऑयल ऊपर आ गया है। अब इसमें हम टमाटर का पेस्ट डालेंगे। 5 या 6 टमाटर डाल देंगे और टमाटर का हमने पेस्ट डाल दिया इसमें 5 ना, भी आप अपनी रिक्वायर्ड के हिसाब से देख लें कितने टमाटर आपको डालने हैं। मैंने तो 5-6 टमाटर का पेस्ट डाल दिया है अपने हिसाब से। अब जो नहीं है, अब इसको हम अच्छा सा हिलाएंगे, मैरिनेट करेंगे ताकि इसके अंदर से इसका जो टेक्सचर है वो बहुत अच्छा हो जाए। अच्छा सा भून लेंगे इसको और इसको 5 मिनट के लिए ना थोड़ा सा छोड़ देंगे। अब इसके अंदर ये हो गया, देखें इसका ऑयल ऊपर आ गया। अब इसमें हम चिकन बोनलेस डाल देंगे। अब इसको अच्छा सा फ्राई करेंगे ताकि अच्छा सा मैरिनेट हो जाए फ्राई के साथ। और अब इसमें हमने 1 चम्मच नमक डाला है, लाल मिर्च डाली हैं अपने हिसाब से जितना आप खाते हैं। काली मिर्च डाल दें। इसमें गरम मसाला मैंने डाल दिया है। इसमें जो नहीं है मैंने ना सौंफ, ज़ीरा और धनिया, साबुत धनिया जो नहीं है भून के पीस के ये इसका पाउडर बना के डाला है। ये मैं अपने पास स्पेशल रखती हूँ रेसिपीज़ में, कुछ चीज़ों में एक्स्ट्रा में। यह मैंने डाल दिया, धनिया पाउडर डाल दिया है, ये ना कुटी हुई लाल मिर्च डाल दी है, ये हल्दी डाल दी है मैंने। और अब मैं डाल रही हूँ, इसको अच्छे से फ्राई कर लो। अच्छे से फ्राई कर लेंगे, इसे भून लेंगे और थोड़ी देर तकरीबन 10 मिनट 15 मिनट के लिए इसको ढक्कन रख के छोड़ दें ताकि ये अच्छा सा अपना जो नहीं है बॉयल हो जाए और फ्राई हो जाए, मतलब अच्छा से तैयार हो जाए। अब इस टाइम पे हमारा तकरीबन चिकन रेडी है और बॉयल इसका जो नहीं है चिकन भी अच्छे से बन गया है, तैयार हो गया है। अब इसमें जो नहीं है हम लोग जैसे काली मिर्चें, दही भी थोड़ी सी डाल दें ताकि अच्छा सा और फ्राई हो जाए। मैंने इसमें हरा धनिया, हरी मिर्चें भी डाल दी हैं और ना आप इसमें ऊपर से काली मिर्चें भी डाल दें। और भी अगर सॉसेज डाल ये रिक्वायर्ड है आपके ऊपर। तो आप ये मुझे खा के बताएं कैसे बना है। मेरे को तो बहुत मज़ा आया। मैं अपने बच्चों को ये बॉयल राइस के साथ जो नहीं ये खिलाती हूँ ताकि बच्चे खुशी से खा सकें और इन्जॉय करें। मेरे घर में ज़्यादातर बच्चे सालन चावल, दाल चावल इस तरह की चीज़ें बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। आप भी अपना